दोस्तों आज आपको दिखाएंगे कि नोकिया का कैसे चार्जिंग जैक चेंज किया जाता है। उसके लिए आपने अच्छे तरीके से इसके पॉइंट आपने वॉश कर लेने हैं किट के, पेस्ट लगा के और सोल्डर से, यानी कि ये देखें, जैसे कि ये देखें, और उसके बाद आपने साफ़ कर लेने हैं अच्छे तरीके से, ताकि ये पॉइंट अच्छे से सोल्ड हों हमारे। और ये ज़रूर कोशिश करें आप चार्जिंग जैक अच्छे वाला इस्तेमाल करें। और जैक को भी आप सोल्ड कर लें, पेस्ट लगा के थोड़ा सा अच्छे तरीके से सोल्ड कर लें, ताकि हमारा बोर्ड के ऊपर अच्छा सा सोल्ड हो जाए। ये देखें, अच्छे से पेस्ट लगा के अभी सोल्ड करेंगे, आपको दिखाएंगे। ये देखें, इसके पॉइंट सोल्ड हो गए हैं। और इसकी मजबूती के लिए इसकी बेस भी हम सोल्ड करेंगे। करने के बाद, ये सब करने के बाद आपने इसके ऊपर, बोर्ड के ऊपर थोड़ी सी पेस्ट लगानी है। पेस्ट लगाने के बाद आपने जैक को ऊपर एडजस्ट करना है और हीट गन से अच्छे से नीचे से हीट देनी है, ताकि अच्छे से आपका इधर सोल्ड हो जाए। इसमें बहुत एहतियात करना है, ताकि आपके कोई और पार्ट्स ना इशू बनाए। कोशिश करेंगे जैक के नीचे हीट दी जाए। अब किसी भी नोकिया के मॉडल का आप इस तरह चार्जिंग जैक चेंज कर सकते हैं। ये अब हमारा इधर सोल्ड हो चुका है। अब हम इसको काविये से अच्छे तरीके से एडजस्ट करेंगे। काविये से आपने ज़रूर इसको एडजस्ट करना है, ताकि इससे आपका चार्जिंग भी अच्छा होगा, और इससे आपका कभी अगर मोबाइल का सॉफ्टवेयर का इशू बनता है तो सॉफ्टवेयर भी आप करवा सकते हैं, डाटा ट्रांसफ़र भी हो सकता है। अब हम आपको दिखाएंगे, इसको चार्जिंग पे लगा के चेक कराएंगे कि अब चेक करेंगे कि ये चार्ज कर रहा है या नहीं कर रहा। और ये देखें, अभी आपके सामने चार्ज कर रहा है।